दोस्तों, मैं सुखदेव आज आ गया हूँ एक अपनी नई कविता के साथ, रही एक नई ट्रिक के साथ। हम सबके घर में वॉशिंग मशीन होती है और वॉशिंग मशीन में एक प्रॉब्लम होती है कि वो कपड़ों को बहुत कम घुमाती है। अभी देखिए ये कैसे घुमा रही है, कपड़ों को कितना कम घुमा रही है। ये देखिए कपड़ों को बिल्कुल नहीं घुमा रही है। देखना है मोटर चल रही है लेकिन कपड़े बिल्कुल ऐसे धीमे धीमे घूम रहे हैं। ये प्रॉब्लम हम सब की वॉशिंग मशीन में आती है, लेकिन मैंने एक ट्रिक बनाई है जिससे आपकी वॉशिंग मशीन का पानी बाहर फेंकने लगेंगे। एक कटोरी में थोड़ा सा शहद लें, ये देखिए थोड़ा सा शहद, और शहद को ऐसे लगा के इसकी बेल्ट पे लगा दें पीछे। और इसकी फैन बेल्ट पे लगाने के बाद इसको 2-3 बार घुमा दें और इसके बाद देखना ये मोटर कैसे घूमती है। बंद कर दोस्तों, इस पे शहद लगाने के बाद 2-3 मिनट वेट करें और अब देखिए कपड़ों को ये कैसे घुमा रही है। देखिए अभी इस तरह दोस्तों आप अपनी वॉशिंग मशीन की प्रॉब्लम को ठीक सकते हैं। चैनल पसंद आए तो लाइक करना और सब्सक्राइब करना। जय हिंद दोस्तों।